2025 में आईपीओ मार्केट में धमाका मचा हुआ है। हर कंपनीज अपने आईपीओ ला रहे हैं। तो आप एज अ इन्वेस्टर क्या आपको सभी कंपनीज के आईपीओ में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? बिल्कुल नहीं। आप इसको इस तरीके से समझिए कि मार्केट में कोई भी अनजान व्यक्ति आपसे आकर के पैसा मांगता है तो क्या आप उसे पैसा दे देंगे? नहीं ना। आप पैसा देने से पहले ये देखेंगे कि वो बंदा है कौन, उसका पास्ट रिकॉर्ड क्या है, उसकी ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, तब आप उसे पैसा देते हैं। वैसे ही किसी भी कंपनीज के आईपीओ में आपको इन्वेस्टमेंट करने से पहले यह जानना चाहिए कि कंपनी जो आपसे पैसा ले रही है आईपीओ के थ्रू, वो उस पैसे का करने क्या वाला है। क्या वो प्रोडक्ट खरीदेंगे या फिर मशीनरी खरीदेंगे या फिर ऑलरेडी जो उनके ऊपर लोन चल रहा है उसको रीपे करेंगे। तो कोई भी कंपनीज में आईपीओ में इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप जो है फंडामेंटल उस कंपनी का जरूर रिसर्च करें, उस कंपनी के बारे में पढ़ें, उस कंपनी के प्रोडक्ट्स के बारे में पढ़ें। क्या उनके प्रोडक्ट ट्रेंडिंग है? तो क्या हुआ अगर आईपीओ में आप मौका चूक गए और आपको लिस्टिंग गेन नहीं मिला? तो अगर कोई कंपनी अच्छी है, उसके प्रोडक्ट में दम है, तो आप उस कंपनी के लिस्ट होने के बाद भी अगर आप उसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप जरूर पैसा बनाएंगे। तो नेक्स्ट टाइम जब भी आप किसी कंपनीज में इन्वेस्ट करें तो उसके फंडामेंटल्स को जरूर पढ़ें और उसके प्रोडक्ट को जानें कि वो कंपनी कौन से प्रोडक्ट बेचते हैं, क्या वो मार्केट में चलने वाला है, क्या उसके डिमांड है या नहीं है। सोच समझकर निवेश करें तो आप हमेशा फायदे में रहेंगे।